उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में इन दिनों तेज बारिश लगातार हो रही है, जिसके कारण कई इलाकों में पानी भरने की शिकायत आती रहती है। जैसे जैसे बारिश बढ़ रही है, वैसे ही आपदा के कारण उन इलाकों में लोगों के लिए परेशानी बढ़ती जा रही है जो नदियों के किनारे बसे हुए हैं। वहीं देहरादून के आपदा प्रबंधन अधिकारी और सिटी मजिस्ट्रेट ने बताया कि बारिश को देखते हुए सभी अधिकारियों को सतर्क रहने के लिए कहा गया है। साथ ही ऐसे इलाकों के लोगों को मुनादी कराकर उन लोगों को सुरक्षित स्थानों पर शिफ्ट कराया जा रहा है जहां पानी भरता जा रहा है। देखिए, जिलाधिकारी महोदय के निर्देशों के क्रम में सभी विभागों को निर्देशित भी किया जा चुका है और अपनी अपनी जो भी इनकी विभागीय पर संपत्तियाँ हैं, इनका तत्काल प्रभाव से जो नालियाँ हैं, रोड हैं, जहाँ पे जलभराव की स्थितियाँ उत्पन्न होती हैं, उन्हें पूर्व से चिन्हित करने के निर्देश थे। उसी क्रम में विभागों द्वारा जो जल निकासी के हैं समुचित प्रबंध की कार्रवाइयाँ भी की जा रही हैं। जहाँ जहाँ पर दो डिपार्टमेंटल जो कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत भी पड़ती है, समय समय पर महोदय द्वारा इसका निरीक्षण भी किया जा रहा है, पर्यवेक्षण भी किया जा रहा है और सभी विभागों को इसका केंद्रित किया। सूचना में प्राप्त होती है कि कहीं जल भराव हो रहा है या नदियों का जल स्तर बढ़ रहा है, तो स्थानीय जो हमारा प्रशासन है, तो पुलिस की मदद से और अन्य विभागों की मदद से जो हमारे इरिगेशन डिपार्टमेंट है, इन सब की मुनादी भी कराई जाती है और ऐसी स्थिति में उनको उन क्षेत्रों से हटाया भी जाता है।